ओम नमस्कार मित्रों। आज के वीडियो में एक ऐसी सरल मुद्रा की चर्चा करते हैं जो हमारे दैनिक जीवन में बहुत ही लाभकारी है। हमारे जो कुछ भाई हैं जिनकी कफ प्रकृति होती है, उन्हें मामूली सी ठंड लगने से, मौसम परिवर्तन से या किसी भी पदार्थ की एलर्जी से अस्थमा हो जाता है। और हमारे बुजुर्ग जो इससे बहुत ही परेशान होते हैं, उन्हें जो है कफ निकालने में बड़ी असुविधा होती है, खांसी हो जाती है, सांस उनका फूलता है और उनका जीवन दुर्बल हो जाता है। तो ये जानते हैं कि अस्थमा क्यों होता है। ये अस्थमा के अनेकों कारण हैं, जैसे हमारे जब हम छोटी मोटी जो जुखाम खांसी हो गई है, तो उनकी जो बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक दवाइयों का प्रयोग करते हैं, उसको दबाने की कोशिश करते हैं, तो ये निरंतर धीरे धीरे हमारे जो है उसमें कुछ जो हैं, जो ज़्यादा कफवर्धक आहार है उनका सेवन करते हैं, रात्रि जागरण करते हैं, बहुत अधिक मैथुन करते हैं, तो और उनका खाने पीने का कोई वो नहीं होता, डाइजेशन सही नहीं होता है, तो लीवर में भी सूजन होती है। और उनका जो हमने अनुभव किया है कि अस्थमा जो लाइलाज क्यों होता है, असाध्य क्यों होता है, क्योंकि उसमें जो है एक तो लोगों की जो आदत है, किसी भी रोग को तुरंत उसमें फ़ायदा होना चाहिए, तो इसमें जो धीरे धीरे अब के एक से एक हैवी एंटीबायोटिक दी जाती है, जिससे वो संचित कफ जो है बाहर नहीं निकलता और वो अंदर ही अंदर सूखता रहता है। इससे सांस की नलियों में ऐंठन हो जाती है और सूजन हो जाती है, ब्रोंकाइटिस कहते हैं जिसको। तो इससे ये प्रकोप हो जाता है और धीरे धीरे जब हमारा लीवर पर सूजन होती है, किडनी में इससे प्रभावित होती है और हमारे जो फेफड़े प्रभावित होते हैं और दिल भी प्रभावित होता है, तो ये सब जब इन पर सब पर सूजन हो जाती है, तो ये अस्थमा की प्रॉब्लम जो है असाध्य हो जाती है। तो ये जो मुद्रा है हमारी, इस मुद्रा से कफ को पतला किया जाता है और पतला होने से काफ़ी बड़ी आसानी से निकल जाता है, जिससे दमे का इलाज बड़ा आसान है। तो जानते हैं ये मुद्रा हमारी अस्थमा मुद्रा कहलाती है, या दमन मुद्रा भी इसे कह सकते हैं। तो ये बहुत आसान है, इसे किसी भी सुगम आसन पर बैठ करके हम अपनी जो मध्यमा उंगली है उसको इस तरह मोड़ करके और बाकी सारी अंगुलियों को इस तरह सीधा कर देते हैं, तो ये मुद्रा बन जाती है। इसका हम जो 5 मिनट से लेकर धीरे धीरे बढ़ा करके हम इसका अभ्यास 30 मिनट या 45 मिनट तक इसका अभ्यास करें, तो ये इससे बहुत ही लाभ होता है। हमारे बुजुर्ग जो हैं वो इससे राहत पा सकते हैं। तो इसका हम अभ्यास करें। एक बार फिर देखें, ये जो हमारी मध्यमा उंगली है, इस मध्यमा उंगली को हम इस तरह आपस में मिलाते हैं और बाकी जो उंगलियों को सीधा खड़ा कर देते हैं। इस तरह से ये मुद्रा बन जाती है और इसका हम जो है अभ्यास करें और लाभ उठाएं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय श्री राम।